आज हम बात करेंगे लंग साउंड्स के बारे में। लंग साउंड्स चार तरह की होती है। ये चार तरह की मोस्ट कॉमनली आपके एग्जाम क्वेश्चंस में आती है। तो इनके बारे में जो क्वेश्चंस होते हैं वो हमारी ऑस्कल्टेशन स्किल्स को जानने के लिए होती है। हमें ऑस्कल्टेट करने के लिए एक स्टेप की जरूर पड़ेगी। तो आइए बात करते हैं चार तरह की जो साउंड्स होती हैं। पहली है रोंकाई। दिस इज बिकॉज ऑफ अ ऑब्स्ट्रक्शन और नैरोइंग ऑफ द एयरवे। ये आवाज आप इस तरह से सुन पाएंगे जब भी आप ऑस्कल्टेट करेंगे, अगर आपको ये साउंड सुनने को मिलती है। एम्स में कई बार ऐसे भी क्वेश्चन आ जाता है कि ये साउंड है जो अभी प्ले होगी और आपको बताना है ये कौन सी साउंड है। दूसरी साउंड स्ट्राइडर। दिस इज बिकॉज ऑफ डिस्टर्ब्ड एयरवे। स्ट्राइडर की साउंड आपको ऑस्कल्टेशन में इस तरह से सुनेगी। नेक्स्ट वीजिंग, नैरोइंग या फिर टाइटनिंग ऑफ द लोअर एयरवेज। वो आप ऑस्कल्टेशन में इस तरह से सुन सकते हैं। कमिंग टू द लास्ट साउंड, क्रैकल्स। क्रैकल्स एक्सेस फ्लूइड इन द एल्वियोलाई। टू टाइप्स ऑफ क्रैकल्स आपको सुनने को मिलेंगे, फाइन एंड कोर्स। इनकी आवाज कुछ इस तरह से रहेगी। पहले मैं आपको फाइन की आवाज सुनाऊंगा, उसके बाद आप कोर्स की सुन पाएंगे। थैंक यू। ऐसी और इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को फॉलो कर ले।